हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल मर्चेंट नेवी हेल्पलाइन। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं डेक डिपार्टमेंट और इंजन डिपार्टमेंट के। पहले इंजन डिपार्टमेंट में, तो इंजन डिपार्टमेंट और डेक डिपार्टमेंट में मेन जो टॉपिक है मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले मैं ये जानने, सपोज़ कर लो कि मैं एक एग्ज़ाम्पल लेता हूँ कि एक शिप है। एक शिप को चलाने के लिए डेक डिपार्टमेंट के सीफेयर जो है उसको 15 चाहिए और इंजन डिपार्टमेंट के सीफेयर उसको 10 चाहिए और गैली और क्रेट डिपार्टमेंट के लोग उसको 5 चाहिए। टोटल जो सीफेयर है 30 सीफेयर मिलके एक जहाज़ को चलाते हैं। तो उस हिसाब से को पता लग गया किसमें जॉब किसमें कितना है। अब मैं बता दूं आपको मेन इंजन के बारे में। तो डेक डिपार्टमेंट और इंजन डिपार्टमेंट और गैली और क्रेट डिपार्टमेंट में डिफरेंस क्या चीज़ का है। तो डिफरेंस सबसे पहले बता दूं मैं आपको सैलरी से स्टार्ट करता हूं। तो सैलरी जो है वो डेक डिपार्टमेंट और इंजन डिपार्टमेंट का सैलरी इक्वल रहता है, इसमें कुछ भी डिफरेंस नहीं रहता है। मेनली डेक डिपार्टमेंट और इंजन डिपार्टमेंट का सैलरी इक्वल रहता है। गैली और क्रेट डिपार्टमेंट का सैलरी थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन डेक डिपार्टमेंट और इंजन डिपार्टमेंट का सैलरी इक्वल होता है। और वैकेंसी यानी कि छुट्टी जो है आपको शिप पे तीनों को इक्वली मिलता है। यानी कि 8 महीने का सेल है, 9 महीने का सेल है, तो आपको इक्वली छुट्टी मिल जाएगा। या डेक डिपार्टमेंट से है या इंजन डिपार्टमेंट से या गैली डिपार्टमेंट, छुट्टी आपको इक्वली मिलेगा। फ्यूचर में जॉब, तीनों में फ्यूचर में जॉब है आपको। या आप डेक से जाइए, इंजन से जाइए, गैली से जाइए, फ्यूचर में जॉब तीनों में जॉब है। और टाइम जो वर्किंग आवर जो आप शिप पे काम करते हैं, सपोज कर लीजिए आपका डेक ऑफिसर जो है वो 8 घंटा ड्यूटी करेगा, तो इंजन वाले को भी 8 ही घंटा ड्यूटी रहता है, लेकिन गैली वाले को थोड़ा ज़्यादा ड्यूटी करना पड़ता है। और वर्क मैं बता दूंगा वीडियो में कि वर्क दोनों का डिफरेंट होता है। तो वर्क में बता दूंगा पूरा कैसे क्या करना पड़ता है वर्क में। और फैसिलिटी जो है, फैसिलिटी में डेक डिपार्टमेंट हुआ, इंजन डिपार्टमेंट हुआ, गैली डिपार्टमेंट हुआ, तीनों की फैसिलिटी सेम मिलती है। यानी कि रहने पीने खाने पीने का अरेंजमेंट हर कुछ आपके लिए सेम किया जाता है। लेकिन जो हाई रैंक के ऑफिसर होते हैं वो डेक से बिलोंग करे या इंजन से बिलोंग करे या गैली से बिलोंग करे, हाई रैंक के ऑफिसर को हाई फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। जैसे कि उनके केबिन में एसी होता है, उनके केबिन में टीवी होता है, फ्रीज होता है, तो ये सब की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। अब बता दूं मैं इंजन साइड में वर्क क्या होता है। शिप का हार्ट जो है दिल, यानी कि वो इंजन होता है। फ्रेंड्स, इंजन साइड में आपकी मशीनरी की नॉइस निकलती है, साउंड निकलती है, तो आपको हेडफोन लगाना पड़ता है क्योंकि साउंड बहुत ज़्यादा होता है इंजन रूम का। और इंजन रूम का टेम्परेचर भी कुछ ज़्यादा होता है क्योंकि मशीनरी चलती रहती है, मशीन चलती रहती है, तो मशीन का टेम्परेचर ज़्यादा रहता है। तो उस आपको रूम में रहने के लिए कुछ ज़्यादा टेम्परेचर रहता है इंजन रूम का। और साउंड भी मशीन की डिफरेंट टाइप की साउंड निकलती रहती है। लेकिन इसमें आपको रिलेटेड सिर्फ मशीनरी से वर्क करना पड़ता है, सिर्फ मशीन का आपको काम करना पड़ता है। उसके बाद आता है डेक डिपार्टमेंट। तो फ्रेंड्स, डेक डिपार्टमेंट में आपको काम एज ए इंजीनियर की कंपेरिजन में सेम वर्क करना पड़ता है। इसमें नेविगेशन करना पड़ता है और स्टार्टिंग में आपको चिपिंग हुआ, पेंटिंग हुआ, ये सब काम करना पड़ता है। और अगर आपकी शिप कोल्ड एरिया में चल रही है तो कोल्ड क्लाइमेट कंडीशन के साथ आपको रहना पड़ेगा। यानी कि ऊपर छत पे जाके आपको देखना पड़ता है कि शिप किस डायरेक्शन में जा रही है, क्या है नहीं है। और एक्सेप्शनल में अगर शिप पे आग लग गई तो फिर आपको अलार्म बजाना है। और उसमें इंजन साइड, डेक साइड और तीनों साइड के लोग आते हैं उसको देखने के लिए और सब मिलके प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो ऐसा नहीं कि इंजन साइड में काम कम है और डेक साइड में ज़्यादा, इक्वली सब में वर्क करना पड़ता है आपको। और एजुकेशन और नॉलेज की बात की तो एजुकेशन और नॉलेज जो है वो डेक डिपार्टमेंट से ज़्यादा इंजन डिपार्टमेंट का होता है। क्योंकि इंजन डिपार्टमेंट का जो कोर्स होता है ना, वो उसको 3 साल 4 साल पढ़ने के बाद जाते हैं इंजन डिपार्टमेंट में। तो इंजन डिपार्टमेंट को ज़्यादा नॉलेज होता है क्योंकि वो ज़्यादा पढ़े हुए होते हैं। और डेक डिपार्टमेंट का 1 साल का कोर्स होता है, 2 साल का कोर्स होता है, उसमें कम पढ़ते हैं वो। लेकिन एजुकेशन, और क्योंकि जो होता है ना इंजन डिपार्टमेंट, उसमें ज़्यादा फ़ी लगता है, तो उतना फ़ी कोई अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। अच्छे इंस्टीट्यूट से कोई करेगा भी तो। और मेरा ओपिनियन ये मानना है कि आपको वैसा साइट चूज़ करो, सैलरी पे मत जाओ, ठीक है, वैकेंसी में मत जाओ, किसी अपॉर्चुनिटी में मत जाओ। आपको ये देखना है कि हमको मेरे लिए कौन सा बेस्ट होगा, ठीक है। क्योंकि आपका फ्यूचर डिसाइड करने वाला कोई नहीं है। क्योंकि आपका फ्यूचर डिसाइड करिए खुद, आप डिसाइड कीजिए कि मुझे क्या चाहिए, ठीक है। तो आपको क्या चाहिए वो आपसे बेहतर कोई नहीं जानता है। तो आप ये चूज़ कीजिए। आपको मशीनरी से प्यार है तो मशीन इंजन साइड में जाइए, नहीं तो अदरवाइज़ आप डेक साइड में जाइए, दोनों ही बेस्ट है, ठीक है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और पसंद आई तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करना। थैंक यू गाइज, ऑल द बेस्ट।